108 बटुक भैरव नाम और मंत्र के बारे में। 108 बटुक भैरव के नाम और मंत्र का जाप नकारात्मक ऊर्जा, भय और शत्रुओं से रक्षा करता है। यह मंत्र जीवन में सुरक्षा, आत्मबल और सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। नियमित जाप से मानसिक शांति, आध्यात्मिक उन्नति और कार्यों में सफलता मिलती है। 108 बटुक भैरव के नामों का महत्व। बटुक भैरव की उपासना को कलयुग में सबसे सरल और शीघ्र फल देने वाली साधनाओं में से एक माना गया है। बटुक भैरव भगवान शिव का बाल रूप हैं, जो काल भैरव की तुलना में कम उग्र माने जाते हैं। कहा जाता है कि बटुक भैरव को प्रसन्न करना आसान है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इनकी पूजा से जातक को सुरक्षा, जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति और सुखमय जीवन का वरदान मिलता है। बटुक भैरव के 108 मंत्र के जाप का महत्व। बटुक भैरव के 108 मंत्रों का जाप विशेष महत्वपूर्ण माना जाता है। ये मंत्र भय, बाधाओं और नकारात्मक ऊर्जा से बचाव में सहायक होते हैं। विशेष रूप से यदि आप रात में यात्रा करते समय किसी अनजान भय से ग्रस्त होते हैं, तो बटुक भैरव के नामों व मंत्रों का जाप आपको सुरक्षा प्रदान कर सकता है। उनका मंत्र, उनकी शक्ति और उनकी कृपा भक्तों की हर समस्या का समाधान करने में सहायक मानी जाती है। यदि सही विधि और श्रद्धा से 108 मंत्रों का जाप किया जाए, तो भगवान बटुक भैरव भय व संकटों से जातक की सदैव रक्षा करते हैं। बटुक भैरव मंत्र जाप की विधि। सुबह स्नान करके स्वच्छ वस्त्र पहने। जाप के लिए पवित्र और शांत जगह चुनें, जहां आप बिना किसी बाधा के साधना कर सकें। एक लकड़ी की चौकी पर काले तिल का ढेर बनाएं। इस पर बटुक भैरव यंत्र स्थापित करें। इसके बाद भगवान बटुक भैरव के दिव्य स्वरूप की कल्पना करें और उनका आह्वान करें। अब दीपक जलाएं और भगवान को फूल, सिंदूर और नैवेद्य अर्पित करें। इसके बाद बटुक भैरव के 108 मंत्रों का जाप करें। मंत्र का उच्चारण स्पष्ट और ध्यान के साथ करें। ये भी ध्यान रखें कि जाप के समय मन को पूरी तरह से एकाग्र हो। जाप पूर्ण होने के बाद अपनी समस्या से मुक्ति के लिए बटुक भैरव से प्रार्थना करें। बटुक भैरव मंत्र के लाभ। भय और बाधा से मुक्ति। यह मंत्र शत्रु, बुरी नज़र और काले जादू से बचाव करता है। रात में यात्रा करने वालों के लिए भी यह मंत्र सुरक्षा कवच का कार्य करता है। संकटों से छुटकारा। बटुक भैरव के 108 मंत्र जीवन के किसी भी प्रकार के संकट को दूर कर सकते हैं। शिशुओं के लिए सुरक्षा कवच। नवजात शिशुओं और बच्चों को बुरी नज़र से बचाने के लिए ये मंत्र बहुत प्रभावी माने जाते हैं। इसके अलावा कमज़ोर और बीमार बच्चों के स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए बटुक भैरव के 108 मंत्र विशेष चमत्कारी माने जाते हैं। आर्थिक और मानसिक लाभ। बटुक भैरव के 108 मंत्र धन से जुड़ी समस्याओं को हल करने के लिए भी महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इसके साथ ही ये जातक को आत्मविश्वास और मानसिक शांति प्रदान करते हैं। शत्रुओं पर विजय। बटुक भैरव के 108 मंत्रों का जाप शत्रुओं के ताकत को नष्ट करने व षड्यंत्र को विफल करने में सहायक होता है, जिससे जातक अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर सकते हैं।